सर्दियाँ बढ़ रही हैं, मौसम बदल रहा है। इसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है बच्चों की इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग रखना। तो हमारे हिंदुस्तानी खाने में एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो कि बहुत ही गुणकारी है और वो है हल्दी। जी हाँ फ्रेंड्स, हल्दी बहुत ही गुणकारी होती है। तो आज हम हल्दी वाला दूध बनाएंगे। इसके लिए मैंने फ्रेश हल्दी ली है। ये हल्दी है जो जिंजर के जैसे ही दिखती है। तो ये फ्रेश हल्दी ली है मैंने, ईज़िली मार्केट में मिल जाती है। तो मैंने 2 ग्लास दूध के लिए 2 इंच हल्दी का टुकड़ा लिया है और इस हल्दी के टुकड़े को हम छील लेंगे और धोकर कद्दूकस कर लेंगे। तो यहाँ मैंने पहले से ही हल्दी को छीलकर धोकर कद्दूकस करके रखा है। मैं यहाँ 2 ग्लास हल्दी वाला दूध बना के तैयार करूँगी, तो इसके लिए इतनी हल्दी बहुत है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में दूध बनाएं तो हल्दी की क्वांटिटी भी बढ़ा दें। यहाँ मैंने 2 ग्लास दूध लिया है, तो ये मैं अपने बच्चों के लिए बना रही हूँ। तो दूध अभी ये कच्चा है और हम इसको अब बॉयल आने तक गर्म करेंगे। तो देखिए दूध में बॉयल आ गया है और अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और दूध को थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। अब हमें यहाँ गैस की फ्लेम को लो ही रखना है। सारा प्रोसेस हम लो फ्लेम पर ही करेंगे। और अब मैं यहाँ जो हमने हल्दी कद्दूकस करके रखी है वो मैं इसमें डाल दूंगी। अगर आपके पास फ्रेश हल्दी नहीं है तो आप पाउडर वाली हल्दी का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो फ्रेश हल्दी होती है वो बहुत ही गुणकारी होती है, उसका बहुत फ़ायदा होता है। तो अब मैंने हल्दी को डाल दिया है और दूध में अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। और अब मैं इसमें 2 चुटकी इलायची पाउडर डालूंगी। करीब ये ½ टीस्पून इलायची पाउडर है और 2 चुटकी दालचीनी का पाउडर डालूंगी। यहाँ मैंने दालचीनी को, जिसमें हम अदरक कूटते हैं, थोड़ा उसमें कूट लिया है और इसको डाल दिया है। बाद में हम दूध को छानेंगे तो ये सब हट जाएंगे मसाले। तो मैंने हल्का सा कूट कर ले लिया है। और यहाँ 2 पिंच मैंने काली मिर्ची का पाउडर लिया है। जब हम काली मिर्ची का यूज़ करते हैं तो उससे जो दूध का जो फ़ायदे होते हैं दूध के, वो और भी बढ़ जाते हैं और भी असरदार हो जाता है दूध। इसलिए मैंने काली मिर्च का यूज़ किया है। आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। हल्दी खाने में तो गुणकारी होती ही है, पर ये एक बहुत बड़ा नेचुरल एंटीसेप्टिक भी है। तो हम हल्दी को इस प्रकार भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ मैंने दूध को अब 4-5 मिनट में धीमी आंच पे बॉईल करूँगी और थोड़ा सा मैं इसमें केसर ऐड कर दूँगी। और अब हम दूध को 4-5 मिनट लो फ्लेम पर पकाते रहेंगे, चलाते हुए पकाएं। अगर बच्चों को सर्दी है, खांसी है, तो आप इसमें थोड़ा अदरक भी कद्दूकस करके डाल सकती हैं। तो इससे बच्चों की सर्दी खांसी में भी आराम मिलता है। तो इसी प्रकार दूध को हम चलाते हुए धीमी आंच पे पकाएंगे, जिससे जो हमने सारे मसाले डाले हैं और हल्दी डाली है, इससे जो उनके सारे जो गुण हैं वो दूध में आ जाएंगे। तो यहाँ देखिए दूध बॉईल हो गया है। 4-5 मिनट धीमी आंच पे मैंने दूध को बॉईल कर लिया है। और अब मैं इसमें लास्ट में 2 चम्मच चीनी मिला दूंगी। और अगर आपके पास ब्राउन शुगर है तो आप वो यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो ब्राउन शुगर होती है वो और भी अच्छी होती है, वो गुड़ से बनाई जाती है। और अब मैं यहाँ ½ टीस्पून घी का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जो घी होता है ये हमारे जॉइंट्स के लिए अच्छा होता है। आप चाहें तो घी डालना स्किप भी कर सकती हैं। तो 1-8 मिनट हम इसे चला के पकाएंगे
ताकि जो घी है और चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अब हम इसे छान लेंगे। तो इसके लिए मैंने एक ग्लास लिया है और अब छन्नी से इसको मैं छान लूँगी। अगर आपको मेरी हल्दी वाले दूध की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। और अब मैं यहाँ थोड़ा इसमें बारीक कटे हुए पिस्ते डाल दूँगी और थोड़ा सा सैफरन इसमें डाल दूँगी। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालें और ना चाहें तो नहीं भी डालें, इसका टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा। बहुत बढ़िया बनके तैयार हुआ है। तो आप भी बनाएं, इन सर्दियों में बच्चों के लिए बहुत ही लाभकारी है और परिवार में सभी को हम ये दे सकते हैं, सभी के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। देखिए दूध बनके तैयार है। और चलिए फ्रेंड्स, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। बाय बाय।